रोम रोम भाइयों। क्या हो गया? अरे यार खांसी हो गई है, जा ही नहीं रही, पता नहीं क्या हुआ। तो मेडिकल वाले से जाके खांसी का सिरप ले आओ ना। अरे हाँ ले आऊंगा, अभी पैसे नहीं है, जब सैलरी आएगी तब ले आऊंगा। कोई नहीं, अभी मेरे से ले लो, जब सैलरी आएगी ना तो मुझे वापस दे देना। हाँ हाँ दे दूंगा। यहाँ कुछ तो गड़बड़ है, जरूर कोई ना कोई। नहीं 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 ठीक नहीं ठीक नहीं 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 नहीं। ये लो। आता हूँ अभी सिरप लेके। ए रुको, खांसी का सिरप लेने गए थे, ले आए हो? हाँ ले आया हूँ ना। कहाँ है? उसके डेरी में